देखिए, अगर आपको सूखी खांसी है, आपने बहुत दवाइयाँ प्रयोग कर ली हैं और आप अब घर की दवाई बना के भी प्रयोग करके देखिए। करंज के बीज की गिरी ले लीजिए, पंसारी की दुकान से बड़ी आसानी से मिल जाती है। इसको आप 15-20 ग्राम लेके पीस कर छान कर पानी मिलाकर काली मिर्च के बराबर गोलियां बना छाया में सुखाकर रख लीजिए और इसको सुबह और शाम जो है एक एक गोली अपना लेते रहिए। पानी के साथ थोड़ा कोसा या गर्म पानी ले लीजिए मामूली सा, उसके साथ लीजिए। आप देखेंगे जो आप दवाइयों से ठीक नहीं हुए, इससे आप अच्छा प्रयोग करके ठीक हो सकते हैं। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।